Everybody is instructed to prepare two columns in their copies on a new page. I am putting some text in both the columns and you're supposed to copy them. ठीक है, चलिए. Purchase of furniture. Purchase of goods. Sale of land and building. Sale of goods. Loss of building due to earthquake. Loss of goods by fire. Receipt of compensation. You can write disaster compensation. Receipt of commission. Children, written everybody. So children, in activities में आपको अगर मैं पूछूं purchase of furniture and purchase of goods, out of the two which activity happens to be done more frequently in the business, repetitively in the business, again and again in the business? Very good. Excellent answer. Sale of land and building and sale of goods, children. Which activity may not repeat every day, every year, every month? Sale of land, building. Excellent, excellent. Loss of building due to earthquake, children. Will earthquake be taking place every day? Sir, मान लीजिए हम जापान में रहते हैं। No sir. But children, loss of goods. Goods एक ऐसी चीज है जिसको हम regularly business में बेचते हैं। So goods being a regular item of the business, but building is not a regular item of the business. Will the government be giving us disaster compensation every day, every month? Not at all. But commission, children, अगर हम किसी के agent हैं तो तब regularly मिलेगा. So items quoted in the left column, children, are of non-recurring nature. Yes or no? Yes or no, children? Yes. But those quoted in the right side column are of recurring nature. बात समझ में आ गई? So children, those transactions which we do sometimes and not always are called as capital nature transactions, and those which we do, children, sometimes, not always, are called as revenue nature transactions. Is this much heard well by all? Children, heard well, understood? Yes, sir. This meeting have this chapter named as capital and revenue transaction. As a part of listing of the CBSE syllabus, it is not there as a part of the syllabus. But financial statements पढ़ने के लिए chapter पढ़ना बहुत जरूरी है. Reference book में CBSE के chapter दिया हुआ है. Got it clear? But अलग से NCERT में it is not given. Whereas ISC में ये अलग से specified भी है. तो जब आप इस chapter को पढ़ लेते हो, आपको financial statement बहुत अच्छे से समझ में आता है. Shall I proceed further, children? आगे चले? चलिए. Let's proceed further. So, children, we ultimately understand that how do we classify transactions, children. So, children, आपको ये पता है कि trial balance is prepared after ledger, yes or no? And after that, we need to understand कि हमारे business का so-called profit loss कितना है and what is the financial status. For these identification, children, we need to prepare what is called as financial statements. And financial statements में भी चीजों को record करते हैं इन्हीं दो basis पे.
activities which are being done regularly, repeatedly, are called as revenue nature. कैसे याद रखेंगे? रोजमर्रा के काम are for revenue. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल नहीं आता, it is capital nature. कोड वर्ड समझ में आ गया? चलिए. So children, ये matching principle and all, जब आप final accounts पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा. So children, business transactions are of two type, capital nature and revenue nature. Those which are done regularly, those which are done sometimes. So sometimes wale, kabhi kabhi wale is capital nature, and regular ones are what children? Simple as that. Samajh mein aa gayi baat? Pakka? Confirm? Chaliye. So before you happen to record them children, inka difference aana bahut zaruri hai children. So I request everybody to put the heading in their copies, capital and revenue nature transactions. बहुत ही ज्यादा contradictions भी आपको बीच में face करने पड़ेंगे. Like if you are a showroom selling cars and bikes, for you buying cars and bike is an asset, revenue nature transaction, or children it is a capital nature transaction. Revenue nature आपके लिए वो asset नहीं है क्योंकि आपका तो काम ही उस चीज का है, but मैंने अपने एम्प्लॉय के लिए आपके शोरूम से एक बाइक परचेज कर ली कि वो आराम से घर से ऑफिस, ऑफिस से घर आ जा पाए. सो चिल्ड्रन, क्या मेरा काम भी रोज रोज उसे खरीदने का है? सो बाइंग अ मोटरसाइकिल फ्रॉम योर शोरूम इज कैपिटल नेचर फॉर मी, बट आपके लिए फैक्ट्री से उसको खरीदना इज रेवेन्यू नेचर. आपके लिए वो रेकरिंग है, मेरे लिए वो नॉन रेकरिंग है. अंडरस्टूड दिस चिल्ड्रन? अंडरस्टूड दिस चिल्ड्रन? अंडरस्टूड? सबको समझ में? यस. So it says business transactions which provide benefits or supply of services for more than 1 year or one operating cycle. ये one operating cycle क्या होती है sir? चलिए, जो operating cycle शब्द है आप इसको ऐसे समझ सकते हो, in a cafeteria, coffee का pouch खोलने से लेकर coffee आपके so called glass में आने तक कितना time लगेगा? Hardly 15 minutes. But अगर एक crop grow करनी है children, क्या 15 minute में grow हो जाएगी? Not at all, not at all. तो हो सकता है एक फार्मर है वो दो तरह की क्रॉप्स ग्रो करता है, एक तो 4 महीने में रेडी हो जाती है, तो उसने उस क्रॉप पे जो भी पैसा खर्च किया वो रेकरिंग है, वो रेकरिंग है, रेवेन्यू नेचर. बट अगर वो स्पेशल टाइप ऑफ क्रॉप प्रोड्यूस कर रहा है, स्पेशल टाइप ऑफ कैक्टस जिसको खाने से इंसान इंटेलिजेंट हो जाए, ये क्रॉप प्रोड्यूस होने में 6 साल का टाइम लगता है और उसका रेगुलर अफेयर है, तो यहां बच्चों 6 साल भी रेवेन्यू ही माना जाएगा. आई रिपीट, 6 साल भी. क्यों? क्योंकि वो उसकी रेगुलर एक्टिविटी है. तो व्हाट आई मीन टू से इज दिस, प्लीज डू नॉट मग अप टेकिंग सर्टेन टर्म्स कि 1 ईयर से ज्यादा है तो कैपिटल नेचर, 1 ईयर से कम है तो रेवेन्यू नेचर. ऐसा नहीं होता चिल्ड्रन, ऐसा नहीं होता. इट डिपेंड्स कि किस तरीके का बिजनेस है. लॉजिक समझ में आया? दैट्स वाई द वर्ड ऑपरेटिंग साइकिल इज बींग यूज एज सच. फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर और नॉट? कंफर्म? So children, any transaction which is done once and gives the benefit over 4, 5, 6 years, more than 1 year, it is capital nature. I repeat, it is for public works department, construction of bridges, laying of roads, construction of flyover children, is a regular activity or an irregular activity? Irregular. Wow, wow, wow. Excellent answer. सड़क के मैं लेबर से पूछ लूंगा, उसके पास भी ज्यादा कल हमारे बच्चों से. पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट के लिए फ्लाईओवर बनवाना इरेगुलर एक्टिविटी है? 10 साल में एक बार फ्लाईओवर बनेगा? अरे उनका तो काम ही यही है, काम ही यही है भाई, हर दिन कुछ ना कुछ फ्लाईओवर, बिल्डिंग, कंस्ट्रक्शन, रोड चलता रहता है. इरेगुलर है. इट इज रेगुलर और इरेगुलर? इट इज रेगुलर. लॉजिक समझ में आ गया? क्या बच्चों एक फ्लाईओवर 4 मंथ में बन जाएगा? इट मे टेक 2-3 ईयर्स. एक ब्रिज क्या 6 महीने में बन के तैयार हो जाएगा? हो सकता है 5 साल लगे. नो सर. तो फॉर पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, फ्लाईओवर कंस्ट्रक्शन, रोड लेइंग, डैम कंस्ट्रक्शन इज अ रेकरिंग नेचर एक्टिविटी. आई रिपीट इट सर, क्योंकि हमेशा आज यहां डैम बन रहा है, कल वहां बन रहा है, कल वहां बन रहा है, उनका तो काम ही इसी चीज का है. फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर? पक्का? स्कूल के लिए फोटोकॉपी मशीन खरीदना चिल्ड्रन, रेकरिंग नॉन रेकरिंग? नॉन रेकरिंग. वो हर दिन थोड़ा खरीदेंगे, बट फोटोकॉपी मशीन वाली जो कंपनी है कैनन, जेरोक्स, गॉट इट क्लियर, एचपी, फॉर देम इट इज अ रेगुलर अफेयर. उनका तो काम ही है बाइंग सेलिंग का, तो इसे क्या बोलेंगे आप? रेकरिंग एक्टिविटी. समझ में आ गया?
सो मेरे लिए लैपटॉप खरीदना इज अ रेगुलर अफेयर और इररेगुलर अफेयर? इररेगुलर, एक बार ले लिया 5-7 ईयर्स चलेगा कम से कम, बट फॉर एचपी स्टोर चिल्ड्रन रेगुलर, तो उनके लिए रेकरिंग नहीं चलेगा. अंडरस्टूड दिस? चलिए, वेरी गुड. समृद्धि, गॉट इट? कोई डाउट तो नहीं? मूविंग अहेड, moving ahead children, shall I proceed further? So children, it simply says known as capital nature transaction. So capital nature transactions kitni tarike ke hote hain? First and foremost children, we have capital expenditure or capital payment. Let us take the example of a car showroom. A building is constructed wherein cars would be displayed. Will the construction be done every day, every year, every month? Recurring, non-recurring children? It is non-recurring. Very good. Samajh gaye? But cars which are parked there for the purpose of display, for the purpose of sale, ye to bhai har hafte 10 din 15 din mein aati jati rahengi. To ye bhi recurring hua ki non-recurring? Ye recurring ho gaya. Ye recurring. Demo car kharidi gayi hai bachon. Log trial karenge, fir purchase karne ke liye order place karenge. Kya demo car bhi daily aayegi? Wo to ek baar le li, exist karegi 2-3-4-5 years. तो डेमो कार का परचेज, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, एयर कंडीशनर इंस्टॉलेशन, इंस्टॉलेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, फर्नीचर इनसाइड द कार शोरूम, लाइट्स, फैंस, एवरीथिंग इज नॉन रेकरिंग. तो आप उसे बोलेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर और कैपिटल पेमेंट. आई रिपीट चिल्ड्रन, कैपिटल एक्सपेंडिचर और कैपिटल पेमेंट. बट सैलरी पेड टू द एम्प्लॉयज चिल्ड्रन, रेगुलर अफेयर और इररेगुलर? हर महीने हर साल देनी है, इट्स रेगुलर. Sending employees to the factory for training purposes every 3 months, 6 months, 1 year. It is also a regular affair. Very good, Samriddhi ji. समझ में आ गई बात? Hot seat people understood? चलें आगे. Regular affair है. Car की servicing करने के लिए जो mechanic hire किए हुए हमने, उनकी salary भी regular affair है. तो वो revenue expenditure या revenue payment में आ जाएगा. समझ गए? पक्का? तो यहाँ पे आपको basically theory type questions मिलेंगे. Transactions would be displayed, जैसे मैंने लिखे थे. आपको बताना पड़ेगा कि किस कैटेगरी का ट्रांजैक्शन है, साथ में रीजन लिखना पड़ेगा. तो जब आपने रीडिंग बहुत अच्छे तरीके से की होगी तो आप रीजन इजिली जॉट डाउन कर लेंगे. सो चिल्ड्रन, मल्टीपल थिंग्स आर रिटन हियर. कैपिटल एक्सपेंडिचर और पेमेंट कंप्राइजेस ऑफ दोज एक्सपेंडिचर्स हुज बेनिफिट इज कैरीड ओवर फॉर सेवरल अकाउंटिंग पीरियड. आपके पापा ने अपने ऑफिस में एक कैंटीन सेटअप करवा दी, क्योंकि इंप्लॉयज ऑफिस के बाहर जाते थे, 2-2 घंटे लंच करके आते थे कि 56 भोग खाने गए हैं. तो पापा ने कहा आप सारे के सारे लोग यही कैंटीन में खाना खाएंगे, एसी वगैरह सब लगवा दिया है कि आधे घंटे के अंदर खाना खा के काम पे आ जाए. वहां पे एक कुकिंग रेंज है, वहां पे एक माइक्रोवेव ओवन भी है. तो इट इज ऑल कैपिटल एक्सपेंडिचर. लॉजिक अंडरस्टूड? सो चिल्ड्रन, बेनिफिट इज नॉट कंज्यूम्ड विद इन 1 year एंड इट इज ऑफ विच नेचर, रेकरिंग और नॉन रेकरिंग? And they have long-term effect in the business. समझ में आ गई सारी characteristics? पक्का? But farmer एक crop grow कर रहा है जिसको एक फसल उगाने में कम से कम 2.5 साल का time लगता है. तो farmer के केस में ये capital nature नहीं होगा, क्योंकि उसका काम ही यही है, उसके रोजमर्रा के जीवन की ये बात है. तो सिर्फ time नहीं देखना है, nature of business is also to be observed. Petrol pump पे जाके एक taxi वाला petrol fill करवाए या हिंदुस्तान पेट्रोलियम से टैंकर आया, दोनों रेवेन्यू नेचर ट्रांजैक्शन है, क्योंकि दोनों का एक काम डेली बेसिस पे है. ओके, रेगुलर बेसिस पे है. सो चिल्ड्रन, वी हैव कैरेक्टरिस्टिक्स व्हेन वी परचेज एनी फिक्स्ड एसेट, एंड चिल्ड्रन वी हैव बॉट एनीथिंग व्हिच इज नॉट मेंट फॉर सेल. अगर मैंने लैपटॉप खरीदा बेचने के लिए, सॉरी, देन इट इज नॉट कैपिटल एक्सपेंडिचर. यूज करने के लिए खरीदा है तो कैपिटल एक्सपेंडिचर है. गॉट इट क्लियर? आप एक ट्रैवलर हैं, बिजनेस के सिलसिले में हर महीने एक हफ्ते के लिए यूएस आते जाते हैं. यूएस गए, एक हफ्ता रहे, वापस आए, और हर बार आप एक आईफोन ले आते हैं चिल्ड्रन. लॉजिक समझ में आ गया? और यहाँ की प्राइस से 20,000 सस्ता और यूएस की प्राइस से 10,000 महंगा भेज देते हैं आप. फंडामेंटल इज क्लियर? इज द आईफोन मेंट फॉर योर ओन यूज चिल्ड्रन? नो. बट ये काम ये रेकरिंग हुआ कि नॉन रेकरिंग हुआ? ये स्मगलिंग हुआ. ना रेकरिंग है ना नॉन रेकरिंग है, ये स्मगलिंग है. गॉट इट क्लियर? बट अगर आपका काम ही यही है कि भाई प्रॉपर चैनल से आप, मतलब वाड्रा जी के रिश्तेदार नहीं है, प्रॉपर चैनल से आपने आईफोन्स ऑर्डर किए, मंगवाए, यहां बेचे, तो आपका बिजनेस है इस चीज का, देन इट इज रेकरिंग नेचर. क्लियर?
एक बार गए मेरे लिए आईफोन ले आए, एक बार गए मेरे बेटे के लिए आईफोन ले आए, एक बार गए मेरे बेटी के लिए आईफोन ले आए, अगली बार अपनी मम्मी के लिए आईफोन लाना था पुलिस ने पकड़ लिया। तो आप कैपिटल नेचर ट्रांजैक्शंस ही कर रहे थे क्योंकि आपका पर्पस बेचने का नहीं है, बट इसे तो स्मगलिंग बोलते हैं। ओके चलिए, और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट चिल्ड्रन, इंक्रीजेस द ऑपरेशनल एफिशिएंसी ऑफ द बिजनेस। आपने अपने कैफेटेरिया में एक एसी लगवा लिया, ज्यादा लोग आएंगे, अच्छी एंट्री आएगी, एम्बियंस अच्छा है भाई, तो योर ऑपरेशनल एफिशिएंसी वुड इंक्रीज, प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी वुड इंक्रीज। आपकी मशीन 20,000 यूनिट्स प्रोड्यूस करती थी, एक अटैचमेंट फिक्स करवा लिया, 25,000 यूनिट्स का प्रोडक्शन हो गया, आउटपुट हैज गॉन। ये जो अटैचमेंट आपने लगवाया इस पे आपने 1 करोड़ रुपए खर्च किए, तो इट इज कॉल्ड एज कैपिटल एक्सपेंडिचर। हर्ड वेल चिल्ड्रन? सो वी हैव मल्टीपल एग्जाम्पल चिल्ड्रन, लैंड एंड बिल्डिंग परचेज किया, आप एक कॉलोनाइजर हैं, प्रॉपर्टी डीलर हैं बच्चों, तो आपका तो ये काम रेगुलर हो गया, तब भी क्या आप इसे नॉन रेकरिंग बोलोगे? क्या होगा ये तब रेकरिंग, तब ये कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होगा। बट लैंड एंड बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी, कार, गुडविल, कॉपीराइट वगैरह वगैरह खरीदा फॉर लॉन्ग टर्म यूज, आई रिपीट फॉर लॉन्ग टर्म यूज। लॉजिक समझ में आ गया? तो मैं एक एडवोकेट हूं, मैं दिन भर में 10 लोगों के घर के रजिस्ट्रेशन करवाता हूं, मैं उनसे फीस लेता हूं, तो मेरे लिए रेवेन्यू नेचर होगा वो, बिकॉज मेरा काम है वो। बट वो 10 लोग जो अपनी प्रॉपर्टी रजिस्टर कराने के लिए फीस दे रहे हैं मेरे को, क्या वो भी हर दिन ये काम करेंगे? इफ दे आर कॉलोनाइजर्स, प्रॉपर्टी डीलर्स, प्रॉपर्टी डेवलपर्स, तब उनके लिए भी रेवेन्यू है। बट इफ दे आर द ओनर्स ऑफ दैट प्रॉपर्टी, तब उनके लिए कैपिटल नेचर होगा, रेवेन्यू नेचर नहीं होगा। तो बस ये बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, रेकरिंग नॉन रेकरिंग हो गया, गॉट इट क्लियर? यही आपको पूरी बातें कंफर्म कर देगा। एक्सपेंसेस इनकर्ड, अभी रिसेंटली चिल्ड्रन पीवीआर वालों ने एक टिकट वेंडिंग मशीन लगा ली, टिकट्स भी जल्दी जल्दी बिकेंगी, आप अपना कार्ड स्वाइप करिए, कॉन्फिगरेशन फिट करिए, टिकट प्रिंट होकर चला आएगा, अंडरस्टैंडिंग? अब लोगों की जरूरत नहीं है, और ये मशीन मान लीजिए 10 लाख रुपीज की है, IIT खड़गपुर से बन के आई है, क्या ऐसी मशीन हर दिन खरीदेंगे वो लोग? बट मनी पेड टू द स्वीपर फॉर क्लीनिंग द ऑडिटोरियम, वॉट इट क्लियर? जहां मूवी आप देखते हैं, ये तो रेगुलर नेचर का है, तो दिस इज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। Expenses incurred for installation of fixed assets. Children, remembering the journal entry for purchase of machinery? Yes, sir. What used to be the journal entry for purchase of machinery? It's machinery account debit to cash. और bank लिखिए थोड़ा better रहता है। एक आपने entry पढ़ी थी wages paid for installation of machine, और काफी बच्चे गलत answer देते हैं, sir wages account debit to cash or bank, but what's the entry again children? Machine account debit to cash or समृद्धि समझ गए, मनोहर गॉट इट चाइल्ड? तो चिल्ड्रन ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है, इररिस्पेक्टिव इट इज वेजेस, क्योंकि ये जो वेजेस दी गई हैं, इट इज गोइंग टू गिव यू लॉन्ग टर्म बेनिफिट, नॉट अ शॉर्ट टर्म। तो आपके घर में एक लेटर से हाउस हेल्प आता है कपड़े धोने, मम्मी उसे 1,000 रुपीज पर मंथ देती है, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। एक दिन मम्मी ने कहा कि तुम एसी इंस्टॉल कर लेते हो, ही सेड यस कर लेते हैं, बट मैं उसके 2,000 रुपए लूंगा, मम्मी ने कहा कोई बात नहीं, एसी इंस्टॉल कराने के उसको 2,000 दिए चिल्ड्रन, क्या ये पैसे भी बार बार देंगे? सेम पर्सन हु इज गिविंग, सेम पर्सन हु इज रिसीविंग, वही गांधी जी की फोटो वाले नोट। एसी इंस्टॉल करने का जो पैसा दिया वो कैपिटल एक्सपेंडिचर, बट एवरी मंथ क्लोथ्स वॉशिंग का जो पैसा दे रहे हैं चिल्ड्रन, इट इज व्हाट? समझ में आ गया? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ओके, पीवीआर सिनेमाज ने चिल्ड्रन 4K अल्ट्रा HD स्क्रीन इंस्टॉल करवा ली, ऑब्वियसली बात है, नाउ दे वुड बी सेलिंग देयर टिकट्स एट अ हायर प्राइस। बात समझ में आ गई? सो दिस इज ऑल्सो विच टाइप ऑफ एक्सपेंडिचर? कैपिटल एक्सपेंडिचर। बात समझ में आ गई बच्चों? कंफर्म? क्लियरली अंडरस्टूड? सो हेयर इन ऑल द एग्जाम्पल चिल्ड्रेन, मनी हैज फ्लोन आउट और फ्लोन इन, इसीलिए आप कैपिटल एक्सपेंडिचर या कैपिटल पेमेंट बोलते हो। बैंक ने आपको 1 लाख रुपीज चिल्ड्रन दे दिया क्योंकि आप उनके बेस्ट कस्टमर हैं, आपका बिजनेस उनका बेस्ट कस्टमर है। विल दीज टाइप ऑफ रिसिप्ट्स बी गिवन टू यू एवरी ईयर बाय द बैंक? नो, अवार्ड कभी कभी मिलता है। सो सच टाइप ऑफ रिसिप्ट्स आर कॉल्ड एज चिल्ड्रन कैपिटल रिसिप्ट्स। एनी मनी विच इज रिसीव्ड
नॉट इन द रेगुलर कोर्स ऑफ बिजनेस। तो आपने अपने स्कूल को हर क्वार्टर फीस दी, आपके पापा ने 1,51,00,000 रुपए डोनेशन भी दे दी स्कूल को। विल दिस डोनेशन बी गिवन एवरी ईयर? हम तो सर पहले ही मना कर रहे थे, वो दिया है पर जाके। दिस इज फॉर द स्कूल विल बी कॉल्ड एज व्हाट चिल्ड्रन? कैपिटल रिसिप्ट। सो दो चीजें आपको याद करनी है, इट शुड नॉट बी रिसीव्ड ड्यूरिंग द रेगुलर कोर्स ऑफ द बिजनेस एंड नेचर शुड बी रेकरिंग और नॉन रेकरिंग। नॉन रेकरिंग। सो ओनर बच्चों जो कैपिटल इंट्रोड्यूस करता है इट इज क्लासिफाइड एज अ कैपिटल रिसिप्ट। हाँ सर पता है कैपिटल का रिसिप्ट हो रहा है? अरे वो कैपिटल ओनर को रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे कैपिटल का मतलब है नॉन रेकरिंग। ओके, लोन बोरोड इज ऑल्सो अ कैपिटल रिसिप्ट। सर लोन को आप कैपिटल बोलना है? कैपिटल मतलब नॉन रेकरिंग रिसिप्ट। असेट बेच दी बच्चों, असेट बेच दी। आपने पेंटागन खरीद लिया, मैंने यूएस का पार्लियामेंट परचेज कर लिया। विल वी बी डूइंग दीज एक्टिविटीज एवरी डे? नो, नॉट एट ऑल। सो वी कॉल देम कि हमारे लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर। अमेरिकन को पैसा मिला है, उन्होंने ये चीजें हमको बेची हैं, उनके लिए कैपिटल रिसिप्ट। समझ गए बच्चों? पक्का कंफर्म? एनी डाउट्स? कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट वी हैव कैपिटल प्रॉफिट। ये तो बड़ा आसान है, अभी हमने प्रोविजन एंड रिजर्व में भी इसका एग्जाम्पल पढ़ा था। यू हैड अ पीस ऑफ लैंड रजिस्टर्ड इन द नेम ऑफ योर बिजनेस चिल्ड्रन, एक्स वाई जेड एंटरप्राइजेस के नाम पे रजिस्टर्ड था, और आपने 1,00,00,000 के लैंड को चिल्ड्रन 4 साल बाद 1,30,00,000 में बेचा। हाउ मच एक्सेस डिड यू गेट? 30,00,000। 1,30,00,000 चिल्ड्रन इज कैपिटल रिसिप्ट। ध्यान दीजिएगा, 1,30,00,000 इज कैपिटल रिसिप्ट एंड प्रॉफिट का एलिमेंट सिर्फ 30,00,000 का है। दिस 30,00,000 रुपी इज कॉल्ड एज व्हाट चिल्ड्रन? कैपिटल प्रॉफिट। समझ गए? समझ गए रिसिप्ट और प्रॉफिट में डिफरेंस? सो चिल्ड्रन दीज आर द प्रॉफिट्स जो आप कभी कभी अर्न करेंगे, हमेशा आप अर्न नहीं करेंगे। ओके, एंड अगेन इट इज नॉन रेकरिंग इन नेचर। लॉटरी की सेल हुई, उससे पैसे मिले। आपने कोई पुरानी जायदाद बेची, उससे पैसे मिले। इवन चिल्ड्रन यू आर अ सिक बिजनेस यूनिट फॉर एग्जाम्पल, डोंट टेक इट अदरवाइज। 1,00,00,000 रुपए का लोन था बैंक का आपके ऊपर, बैंक कह रहा चलो 90,00,000 दे दो, काम खत्म, सेटल कर लेते हैं। कितना बैंक ने छोड़ दिया? ये भी एक तरह का कैपिटल प्रॉफिट ही है आपके लिए। समझ में आ गई बात? विनिंग फ्रॉम केबीसी, आपने केबीसी से बच्चों 24 लाख का प्राइस होता है ना, 25,00,000 का, 25,00,000 रुपीज जीत लिए, ये कैपिटल रिसिप्ट है। कैपिटल सर 1,00,000 लगा था मुंबई जाने में, स्पेशल चार्टर्ड प्लेन करके गए थे, तो 24,00,000 रुपए आपने कमाया। तो कैपिटल प्रॉफिट इज 24,00,000। बट इफ योर टिकट लॉजिंग बोर्डिंग एवरीथिंग वॉज टेकन केयर बाय सोनी टीवी, तो 25,00,000 पूरी आपकी कमाई है। देन इट इज कैपिटल रिसिप्ट ऑल्सो एंड कैपिटल प्रॉफिट ऑल्सो। तो वी कैन से कि ऑल कैपिटल प्रॉफिट इज कैपिटल रिसिप्ट, बट ऑल कैपिटल रिसिप्ट मे नॉट बी कैपिटल प्रॉफिट। बात समझ में बच्चों? 1,00,00,000 की बिल्डिंग 1,30,00,000 में बिक गई, तो 30,00,000 रुपीज आया है और ये कमाई भी है, तो इट इज कैपिटल प्रॉफिट एज वेल एज कैपिटल रिसिप्ट। बट वो जो 1,00,00,000 साथ में आया वो कैपिटल रिसिप्ट तो है बट प्रॉफिट नहीं है, क्योंकि उसमें अर्निंग की स्मेल नहीं आ रही हमें। समझे सब लोग? पक्का? चलिए। सो चिल्ड्रन नेक्स्ट वी हैव कैपिटल लॉस एंड रूल्स फॉर डिटरमिनिंग कैपिटल नेचर ट्रांजैक्शन। पूरे चैप्टर का नट शेल में सार यही है। व्हाट इट? सो कैपिटल लॉस और रूल्स फॉर डिटरमिनिंग दिस विल बी डूइंग इन द नेक्स्ट लेक्चर। That's all for